नमस्कार, मैं हूं मिताली सिंह और आप देख रहे हैं VU1 न्यूज। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत के बाद अब 2 और कफ सिरप के खतरनाक केमिकल डाई एथिलीन ग्लाइकोल की अधिक मात्रा पाई गई है। मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की जांच रिपोर्ट में गुजरात निर्मित रिलाइव और रेस्पिरेश टीपी सिरप मानक पर खरे नहीं उतरे हैं। अधिकारियों के अनुसार इन दोनों सिरप पर तत्काल रोक लगाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। ये वही जहरीला तत्व है जो पहले कोल्ड ड्रिंक सिरप में भी मिला था। जांच में पाया गया है कि इन सिरप में डाइथिलिन ग्लाइकोल की मात्रा तय सीमा से 0.1% पाई गई है, जो किडनी फेल और ब्रेन डैमेज जैसी स्थितियां पैदा कर सकता है। प्रदेश में 26 से 28 सितंबर के बीच औषधि निरीक्षकों ने दवा दुकानों और अस्पतालों से कुल 19 दवाओं के सैंपल जांच के लिए भेजे हैं, जिनमें 4 सिरप असुरक्षित पाए गए हैं। सरकार ने सभी औषधि निर्माता और निरीक्षकों, CMHO और मेडिकल कॉलेजों को एडवाइजरी जारी करते सतर्कता बरतने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने दोषियों पर कठोर कार्रवाई के निर्देश देते हुए प्रदेश के ड्रग कंट्रोल निदेश मौर्य को हटा दिया है। वहीं उप संचालक शोभित कोष्टा, जबलपुर के ड्रग इंस्पेक्टर शरद जैन और छिंदवाड़ा के गौरव शर्मा को निलंबित कर दिया गया है। सरकार ने जबलपुर, छिंदवाड़ा, बालघाट और मंडाला जैसे औषधि निरीक्षकों को माल का एक विशेष जांच दल बिठाई है, जो पूरे मामले की जवाबदेही तय करेगी। एमपी के छिंदवाड़ा में दूषित कफ सिरप पीने के बाद किडनी फेल होने के चलते बीमार हुए 2 और बच्चों की मौत हो गई है। इसके साथ ही छिंदवाड़ा जिले में इस तरह की मौतों की संख्या 16 हो गई है। छिंदवाड़ा के अतिरिक्त कलेक्टर धीरेन्द्र सिंह ने कहा कि एक और बच्चे की मौत की सूचना मिली है। अब तक जिले में 16 बच्चों की मौत हो चुकी है। इस बीच एक अधिकारी ने बताया कि राज्य सरकार दूषित कफ सिरप पीने से किडनी संक्रमण में पीड़ित बच्चों के लिए इलाज का पूरा खर्चा उठाएगी। मध्य प्रदेश और राजस्थान में दूषित कफ सिरप पीने के बाद बच्चों की मौत का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। शीर्ष अदालत में मंगलवार को एक जनहित याचिका यानी PIL में इन घटनाओं की अदालत की निगरानी में CBI से जांच अनुरोध किया गया है। अधिवक्ता विशाल तिवारी की ओर से दायर PIL में बच्चों की मौत से संबंधित सभी लंबित प्राथमिकी और जांच CBI को सौंपी जाएगी। अब देखते हैं CBI अपनी रिपोर्ट में क्या बताती है और आखिर जो कारण बताए जा रहे हैं क्या असल में वही कारण है या फिर कुछ और हो सकते हैं। अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज की पेशकश में इतना ही। ऐसे देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए सब्सक्राइब करें VU1 न्यूज को।